Hi everyone, welcome back to my channel नासिरा शमीर. प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल नासिरा शमीर. आज तो बहुत ज़्यादा यूज़फुल वीडियो है बच्चों के लिए. खांसी और जुकाम के 100% श्योर ये लिक्विड से कम हो जाता है. ये है खांसी का पत्ता है, अप्रैल का पत्ता भी बोलते हैं. आपके पास क्या बोलते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर से कमेंट करो. वो जो पत्ता है ना, बहुत ज़्यादा कौला पत्ता नहीं लेना है. देखो ऐसे बड़े बड़े वाले पत्ते लो और ये पत्ते को पानी में अच्छा सा धो लेना है. उसके बाद देखो ऐसा चाकू से लगा रही हूँ मैं. देखो सब पत्ते लगा दी हूँ. मैं तो 4-5 ली हूँ. मैं 1 साल के बच्चे के लिए डाल रही हूँ. मेरे बच्चे को सर्दी और खांसी भी है, इसीलिए जो हम चाकू में लगा लेना वो पत्ते ऐसा स्टोव के ऊपर जलाना है. बहुत ज़्यादा नहीं जलाना है. 2 to 3 मिनट्स जलाओ. उसके बाद ऐसा 1 मिनट के लिए ठंडा होने दो. उसके बाद पत्ते तो ठंडे होने के बाद ऐसा इसमें से रस आता है. 1 ईयर के बेबी के लिए 1 स्पून बस है. बड़ा चम्मच से 1 चम्मच. मॉर्निंग 1 स्पून और इवनिंग 1 स्पून ऐसा पिलाए तो सर्दी खांसी सब चले जाती. 100% नेचुरल है, 100% वर्क होता है. ज़रूर से आप भी ट्राई करो. रिज़ल्ट्स आपके सामने है. 6 मंथ्स बेबीज़ के लिए हाफ़ टी स्पून मॉर्निंग, हाफ़ टी स्पून इवनिंग. 100% वर्क होता है. ज़रूर से आप भी ट्राई करो. आई होप सो ये वीडियो आपको भी यूज़फुल होगा. तो ज़रूर से लाइक करना, प्लीज़ शेयर करना. न्यू मदर्स के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा यूज़फुल है. ज़रूर से सब्सक्राइब करो मेरे चैनल नासिरा शमीर.